सांस लो, ऐसे छोड़ो। ठीक है। ठीक। हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर नौशाद। आई एम फ्रॉम दिल्ली कायरोप्रैक्टिक फिजियोथेरेपी क्लिनिक। ये सर है गोविंद जी, और इनको सर्वाइकल थी। आज इनको 9 सेशन हो गए हैं। 9 सेशन हो गए इनको। आप पूछते हैं इनको क्या प्रॉब्लम थी, बताइए सर। ये पूरे गर्दन जाम थी, यहाँ से शोल्डर पे आती थी, ऊपर भी जाते थे दर्द बिल्कुल। ना रात को नींद नहीं आती थी बिल्कुल, ढंग से सोया नहीं जाता है। और इनको हाथों में झंझनाहट रहती थी, यहाँ तक बाजू तक आती थी बिल्कुल। बाजू तक आती। कितना समय हो गया था सर? ये हो गया 7-8 महीने हो गया। फिर आपने क्या क्या कराया था? पहले डॉक्टरी इलाज करवाए, इससे कोई आराम मिला नहीं। अच्छा। वो भी टेम्पररी था। हाँ। फिर फिजियोथेरेपी करवाए 15 दिन, इससे भी कोई आराम नहीं मिला। जब ये ट्रीटमेंट अब ले रहे, यहाँ थोड़ा सा तो आराम है, 60 से 70% आराम है। तो सर को 9 सेशन हो गए हैं। अब इनको आपको नींद कैसी आती है? नींद सही आती है। पहले कैसी आती थी? पहले आती नहीं थी, 1-1.5 घंटे आता था। जब टूट गया था फिर रात भर ऐसे ही रहता था। अब तो नींद सही आ रही है। अब इनको नींद भी सही आ रही है 9 सेशन में। और इनको हाथों में जो प्रॉब्लम थी वो कैसी है अब? हाथों में अब कम हो गया, 60-70% रिलीफ है। इनको 70% आराम है। 9 सेशन ही कंप्लीट हुए हैं। और अब हमने इनको एक तो एक्यूप्रेशर और ओस्टियोपैथी और इनको फिजियोथेरेपी और एक्यूप्रेशर, ये सब थेरेपी मिक्स करके कॉम्बिनेशन करके दी है इनको। हमने इसमें कोई टेंस, कोई अल्ट्रासोनिक, इलेक्ट्रोथेरेपी यूज नहीं की है। तो इनको काफ़ी आराम है 9 सेशन में। ओके, थैंक यू सर।